हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हमारे पास है ड्यूक 200 BS6 मॉडल और आज हम करेंगे इसका साउंड एग्जॉस्ट टेस्ट। तो चलो वीडियो चालू करते हैं अभी। और ये अभी मैंने बाइक चालू कर दी है और ये इसकी साउंड है इसकी। और साउंड हम अभी धीरे धीरे बढ़ते हैं। पहली सर्विसिंग के बाद साउंड एग्जॉस्ट में थोड़े चेंज आ जाते हैं और फायरिंग थोड़ी लाउड हो जाती है। मेरी गाड़ी की पहली सर्विसिंग हो चुकी है, आप देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।